वीडियो इधर 5 फीट है, इधर पत्थर का डर है, लगेगा तो पत्थर। एक फोटो वीडियो बन रहा है, वीडियो में पूरा व्यू आ रहा है। रोते नहीं है। हेलो मनाली जा रहे हो आप लोग? मनाली जा रहे हैं? मनाली जा रहे हो आप लोग? ओके। कुछ नहीं होगा आगे। कुछ नहीं होगा। हेलो, मजा आ रहा है? कैसा लग रहा है? अच्छा है। ठंडी लग रही है गुरु। पानी ठंडा है ना, बर्फ का है, पूरा नेचुरल पानी है। और देखो पूरा ग्लेशियर का पानी है, बर्फ का पानी है, ठंडा पानी है ना। हाँ स्वीट पानी है, खारे पानी जैसा नहीं है। रोते नहीं है।